ये कछुआ अपनी मैडम की खाल में घुसकर डांस कर रहा था। तभी ये शैतान जाकर इन दोनों के बीच झगड़ा लगा देता है, जिससे ये मैडम नखरे दिखाने लगती है। बाबू मान जाओ ना यार। ना। इधर ये चिलगोजा आता है और चिलगोजी से कहता है, दूध पिया आपने? लेकिन तभी ये शैतान आकर इसके ऊपर दूसरी चिड़िया के बाल रख देता है। चिलगोजी को लगता है कि चिलगोजा उसे धोखा दे रहा है, इसलिए बर्तन फेंकने लगती है। तभी यह नमूना फिर से प्यार का तीर मारता है। अच्छा। यह गिलहरी भी सिंगल थी, लेकिन नमूना उसे तीर मारता है तो ये मैडम भी शादी करने जाती है। कोई हमें भी पटा लो।